हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और मैं स्वागत करता हूं आपका अपने चैनल लेके टेक्निकल पर। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है एयर कंडीशनर इंडोर की पत्ती इंडोर कैसे लगाएं, होल कैसे करें और उसके जॉइंट कैसे करें। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे हमारे आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन आपको तक मिलती रहे। फ्लेयर नटों को आपस में जॉइंट करने से पहले टेफलॉन टेप को बहुत अच्छी तरीके से लगा लें और टेफलॉन टेप को हमें दोनों नटों पे लगाना है, जिससे हमारी गैस लीकेज ना हो। फ्लेयर नटों को एक बार फुल टाइट करने के बाद दोबारा बार बार टाइट ना करें, जिससे हमारे फ्लेयर फट सकते हैं और वहाँ से गैस लीकेज हो सकती है। आशा करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।